सर्दी। अरे सॉकेट तेरे क्या होगा, कैसे भग रहा, क्या बताओ? कोल्ड। तेरी बहन को नमन, टर्बो खुल गया क्या? ठंड। किसने नहलाया इसे? धूप निकलवा दो। अरे इसने पेट्रोल पी लिया, ठंड से मर जाऊंगा। अरे तापमान हो रहा 2 डिग्री, घर को बना दिए बॉर्डर तिगड़ी, हम नाती छलांगे लगा रहे हैं। कीचड़ से धुंध। अरे पूछो क्या बीमारी होगी इसे? क्या हो गया बेटा आपको? कुछ भी नहीं, नाम है मेरा सॉकेट, ठंडे फाड़ दी पॉकेट, बन गया मैं रॉकेट, अंडी बंडी ठंडी, अरे ठंडी और ये ठंडी।